आजकल ना मैगी की एक नई रेसिपी वायरल हो रही है जिसे हर कोई ट्राई कर रहा है। तो देखो इसे बनाना तो बड़ा आसान है, पर इसका टेस्ट कैसा होगा वो चलो बना के देखते हैं। पहले तो जो मैगी का नूडल्स होता है ना, उसे बॉईल करके निकाल लिया है। फिर एक पैन में मैंने ले लिया है 1 बड़ा चम्मच तेल, 1 छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, चिली फ्लेक्स और हरी धनिया। वैसे धनिया की जगह बहुत लोग पार्सली का यूज करते हैं, लेकिन पार्सली इजीली मिलता नहीं है तो मैंने यहाँ पर हरी धनिया का यूज किया है। फिर मैगी के साथ जो मसाला मिलता है वो, साथ में पानी, और उसके बाद मैंने डाल दिया है मैगी का नूडल्स। और पानी सिर्फ 2 से 3 चम्मच डालना है। तो आलियो ओलियो मैगी रेडी है और सच में मुझे इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा लगा, तो आप इसे एक बार जरूर ट्राई करिए।